हेलो दोस्तों, आज हम निकले हैं एक धमकदार राइड पे और मेरे साथ हैं एक खास मेहमान। क्या बोलती पब्लिक, रेडी हो? बेबी बताओ तो सही, आज मेरी राइडिंग स्किल्स 10 में से कितने के लायक है? 11, क्योंकि तुम हो मेरे रॉकस्टार राइडर। आइए। ओए बेबी, बारिश में राइड का मजा ही अलग है ना। हाँ, बट अगर भीग गई ना तो तुझसे ही जैकेट ले लूंगी। जैकेट क्या बेबी, मेरी जान भी ले लो। गाइज, अगर आपको ये राइड पसंद आ रही है तो तुरंत लाइक करो, फॉलो करो और हाँ, कमेंट भी करना प्लीज।